Word meanings and explanation of poem third. The voice of rain. And who art thou? Art means are and thou means you. Said I. I is used for poet to the soft falling shower. जो आराम से या कोमलता से गिर रहा है बारिश का पानी. शावर बौछार बोलते हैं जिसे. Which जो कि strange to tell बताने में अजीब लग रहा है मीन्स सरप्राइजिंग है. Give me an answer एज हेयर ट्रांसलेटेड. और ट्रांसलेटेड मीन्स होता है किसी दूसरी लैंग्वेज में अनुवाद किया जाना. मीन्स जो बारिश ने कवि के साथ बातचीत की वो किसी और ही लैंग्वेज में थी जो हमें नहीं समझ आनी, इसलिए कवि अपने हमें ट्रांसलेट करके उस बात को अब हमारी तरफ पहुंचा रहा है. सो द पोइट हेयर डिस्क्राइब अ मिस्टिकल एक्सपीरियंस एंड मिस्टिकल दैट इज़ फुल ऑफ मिस्ट्री. सो रहस्य से भरा हुआ है, अपना एक एक्सपीरियंस शेयर कर रहा है. वंस देयर वॉज अ सॉफ्ट शावर ऑफ रेन. कि एक बार जो बारिश की हल्की फुहार थी. द पोइट आस्क्ड द शावर हु ही वॉज. पोइट पूछता है शावर से कि वो कौन है. एंड ही वॉज वंडर स्ट्रक. यहाँ एक वर्ड स्ट्रेंज आया है, यहाँ सरप्राइजिंग के लिए है कि राइटर इस बात को सुनकर सरप्राइज्ड रह जाता है. व्हेन द शावर स्टार्टेड गिविंग एन आंसर. जब बारिश की फुहारों से आंसर करती हैं. द शावर गेव द आंसर इन हिज ओन लैंग्वेज. जो शावर ने आंसर दिया पोइट को वो उसी की लैंग्वेज में था. वी कैन नॉट अंडरस्टैंड दैट. द पोइट ट्रांसलेटेड. जो कन्वर्सेशन इट इज़ यूज्ड फॉर कन्वर्सेशन. जो पोइट और रेन की कन्वर्सेशन है वो हमारे लिए पोइट ट्रांसलेट कर रहा है उसे. ही कॉल्स इट द वॉइस ऑफ रेन. सो पोइट उसे क्या कहता है? वॉइस ऑफ रेन. आई एम द पोएम ऑफ अर्थ. I is used for rain. I am the poem of earth, said the voice of rain. So जो रेन की वॉइस है उसने क्या कहा? The rain said that it was the poem of earth. And eternal, meaning of eternally जो सदा के लिए हो, निरंतर हो, जिसका अंत ना हो. I rise impalpable. And meaning of impalpable is that is untouched, जिसे छुआ ना जा सके. आउट ऑफ द लैंड एंड द बॉटमलेस सी. बॉटमलेस अर्थात जिसकी गहराई को मापा ना जा सके बिना बॉटम के सी. अपवर्ड टू हेवन. एंड मीनिंग ऑफ अपवर्ड दैट इज़ ऊपर की तरफ. टू हेवन. हेवन जिसे स्वर्ग बोलते हैं. वेंस. एंड मीनिंग ऑफ वेंस इज जहाँ से. फ्रॉम वेयर. एंड दैट इज़ वैगली. वैगली मीन्स अनिश्चित, अनसर्टेन या फिर अस्पष्ट रूप से. दैट्स नॉट क्लियर. ऑल टुगेदर चेंज्ड एंड येट द सेम. So from third line, I am the poem of earth, said the voice of rain. The rain said that it was poem of the earth. It said that eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea. It said that it is used for rain, that it keeps rising eternally out of the land. धरती से ही पैदा होती है. And the bottomless sea. Next is and out of land bottomless sea upward to heaven whence vaguely form together changed and yet the same. So no one can feel or touch it when it is rising. The rain is saying कि जब ये राइज होती है तो इसे कोई भी टच भी नहीं कर सकता. It is impalpable. It goes up towards heaven. Heaven यहाँ स्काई के लिए है कि ये स्काई की तरफ ऊपर जाती है. धरती से पैदा होती है और स्काई की तरफ ऊपर जाती है. There it takes a vague form which is quite different from the form in which it rises. So जिस रूप में यह पैदा होती है बाद में यह बिल्कुल अलग ही रूप धारण कर लेती है जब ऊपर की ओर जाती है. बट इट रिमेन्स द सेम इन इट्स नेचर. मीन्स इसका स्वरूप बदलता है ओनली, बट इसकी नेचर, इसकी प्रकृति और कंपोजिशन होती है, रचना, वो सेम ही रहती है. इट चेंजेज ओनली इन इट्स फॉर्म. ये अपनी फॉर्म ही चेंज करती हैं. नॉट इन इट्स एसेंस, ना कि अपने तत्व को चेंज करती है. आई डिसेंड टू लीव द ड्रॉट. मीनिंग ऑफ डिसेंड इज नीचे की ओर आना. एंड मीनिंग ऑफ लेव इज बाथ या फिर फ्लो स्लोली, धीरे, और धोना कुछ समथिंग. एंड ड्रॉट दैट मीन्स सूखे के लिए यूज़ करते हैं. नेक्स्ट इज एटोमिज. एंड मीनिंग ऑफ एटोमिज इज सूक्ष्म कण जिन्हें बोलते हैं. टीनी पार्टिकल्स. डस्ट लेयर जो धूल की बनी परतें होती हैं. ऑफ द ग्लोब. एंड ग्लोब मीन्स हेयर दैट इज अर्थ, धरती से है. एंड ऑल दैट इन दैम विदाउट मी वर सीड्स ओनली. लेटेंट. लेटेंट होता है अप्रकट, जो दिखाई ना दे, में छिपा हुआ भी कहते हैं जिसे, जो सही से नज़र नहीं आता. अनबोर्न बिना पैदा हुआ. एंड फॉर एवर हमेशा के लिए. बाय डे एंड नाइट आई गिव बैक लाइफ टू माई ओन ओरिजन. ओरिजन आरंभ जहाँ से स्टार्टिंग होती है. एंड मेक प्योर एंड ब्यूटिफाई इट.
and the explanation is the rain tells the poet that it comes down from the sky. अभी तक हमने शुरू वाले पैराग्राफ में पढ़ा था, शुरू वाले एक्सट्रैक्ट में पढ़ा था कि ये जैसे ज़मीन से ही पैदा होती है फिर ऊपर की तरफ स्काई को जाती है. नाउ इन दिस पैराग्राफ द रेन टेल्स द पोएट दैट इट कम्स डाउन फ्रॉम द स्काई. स्काई से नीचे की तरफ आती है क्या करने के लिए? टू बेथ द अर्थ्स ड्राई लैंड. जो धरती की सूखी हुई परत है उसे नहलाने के लिए, मीन्स उसे धोने के लिए. टेनी पार्टिकल्स एंड लेयर ऑफ डस्ट. जो धूल की छोटे छोटे कण उड़ते रहते हैं और जो लेयर धूल की परत बन जाती है उसको सेट करने के लिए, सेटल डाउन करने के लिए ये आती है बारिश के रूप में. इट बाथ्स ऑल दोज दैट विदाउट इट. उन सबको नहला देती है जो इसके बिना है. इट वर मेयर सीड. यहाँ एक लाइन भी है, विदाउट मी वर सीड्स ओनली. जो बारिश के बिना ओनली सीड्स ही हैं. विदाउट द रेन दे कुड नेवर स्प्राउट इनटू न्यू लाइफ. जैसे कि अनबोर्न वर्ड भी आया था, लेटेंट है, छुपा हुआ है, अनबोर्न. बिना बारिश के जो सीड्स हैं, दे मीन्स सीड्स, कुड नेवर स्प्राउट इनटू न्यू लाइफ. वो अपने नए जीवन में कभी स्प्राउट नहीं हो सकते, अंकुरित नहीं हो सकते. दे वुड हैव रिमेन्ड अनबोर्न. अगर बारिश नहीं हुई तो वो बिना बोर्न, अनबोर्न जन्मा होता है, वो वहीं पड़े रहेंगे. द रेन सेज दैट इट कीप्स गिविंग बैक लाइफ फॉर एवर टू द अर्थ. कि यह धरती को निरंतर वापस से जीवन देती रहती है. फ्रॉम विच इट इज़ बोर्न मीन्स ऑल्दो इट इज़ बोर्न फ्रॉम द लैंड. हालांकि ये धरती से ही पैदा हुई है, फिर भी जो रेन है वो बार बार से आकर धरती को नया लाइफ देती है. इट कीप्स मेकिंग द अर्थ प्योर एंड ब्यूटीफुल. बारिश के कारण ही, इसके कारण ही यह धरती शुद्ध और सुंदर बनती है. नेक्स्ट इज फॉर सॉन्ग. सॉन्ग मीन्स यहाँ जो गाने वाला पक्षी है उसके लिए है. टू कैन बी. एंड सेकेंड दैट इज़ फॉर जो पोइट्स ओन सॉन्ग, अपने गाने के लिए कह रहा है. इज शोइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस. बर्थ प्लेस यहाँ पर फिर से उसके टू मीनिंग्स हैं. वन कैन बी जो घोंसले के लिए, नेस्ट के लिए यूज़ करते हैं अगर हम सॉन्ग बर्ड के लिए कह रहे हैं. और सेकेंड कैन बी दैट इज़ फॉर द हार्ट ऑफ पोएट. आफ्टर फुलफिलमेंट वेंडरिंग गोइंग हेयर एंड देयर एंड रेक्ट और अनरेक्ट. रेक्ड और अनरेक्ड मीन्स जिस किसी के द्वारा सुना गया, लिसन बाय समवन, और अनलिसन्ड. ड्यूली विद लव रिटर्न्स. ड्यूली विद दैट सेम लव. सो द एक्सप्लेनेशन इज द पोएट हेयर कंपेयर्स रेन टू अ सॉन्ग बर्ड. फर्स्टली तो पोएट जैसे एक गाना गाने वाले पक्षी से रेन को कंपेयर करते हैं. अ सॉन्ग बर्ड लीव्स इट्स नेस्ट. नेस्ट मीन्स बर्थ प्लेस, विच इज इट्स बर्थ प्लेस, एंड इट गोज अबाउट सिंगिंग to attract its mate, or then after wandering and fulfillment of its love it come back to the nest. It doesn't matter whether anyone had paid attention to its song or not. So जो सॉन्ग बर्ड है उसके लिए ये मैटर नहीं करता कि कोई उसके गाने को सुनता है या नहीं. यहाँ एक वर्ड आया है रैक्ड और अनरैक्ड, सुने या ना सुने. इट कम बैक सेटिस्फाइड. ड्यूली मीन्स सेटिस्फाइड. ये सेटिस्फाइड होकर वापस आ जाता है अपने नेस्ट को, दैट इज सॉन्ग बर्ड. सिमिलरली इन द सेम वे, कंपेरिजन सिमिलरिटी शो की हुई है. इन द सेम वे द रेन कम्स बैक टू इट्स बर्थ प्लेस सेटिस्फाइड एंड हैप्पी. मीन्स पहले नीचे ज़मीन से पैदा होना, फिर आसमान को वापस जाना, फिर से नीचे धरती पर गिरना. सो इस काम में वो सेटिस्फाइड है, वापस अपने बर्थ प्लेस पर आकर सेटिस्फाइड है. First thing, the rain is compared with songbird, and secondly the rain is compared with, this line can be explained in a different way also. और दूसरे तरीके से कैसे? the poet compares the rain to a song. रेन को कंपेयर करा एक सॉन्ग के साथ. a song rises from the heart of poet. ऐसा सॉन्ग जो कि एक पोइट के हार्ट से भी पैदा हो रहा है, अराइज हो रहा है. द पोइट सिंग्स हिज सॉन्ग एंड शावर इज ट्रेन ऑन द अर्थ. पोइट अपना सॉन्ग गाता रहता है अर्थ पर, जिस तरह से बारिश अपनी बूंदें गिराती है. इट डजेंट मैटर टू हिम. सो पोइट के लिए मैटर नहीं करता वेदर एनीबडी हियर इज सॉन्ग और नॉट, कोई सुने या ना सुने उसके सॉन्ग को. आफ्टर द पोइट हैड संग हिज सॉन्ग, कंप्लीट होने के बाद अपना सॉन्ग, इट सेटल बैक इन टू हिज हार्ट. जहाँ से वो सॉन्ग उठा था, मीन्स पोइट के दिल से ही उठा था, वापस वहीं समा जाता है. विच इज़ इट्स बर्थ प्लेस. द सॉन्ग लाइक द रेन, जो गाना है वो बारिश की तरह, कीप्स राइजिंग अगेन एंड अगेन, बार बार से अराइज होता रहता है. एंड कीप्स द पोइट्स हार्ट प्योर एंड हैप्पी, और पोइट के दिल को प्योर और हैप्पी रखता है, खुश और जैसे प्योर रखता है, शुद्ध रखता है.